बैटरी कनेक्टर है, इसका बैटरी कनेक्टर डैमेज है, तो हम चेंज करेंगे इसका बैटरी कनेक्टर। ये डैमेज हो चुका है, देख रहे हो। बैटरी तो ये ठीक है, नई बैटरी है, ओनली हम इसका बैटरी कनेक्टर चेंज करेंगे। और जैसे हमारे पास ख़राब बैटरी पड़ी रहती हैं तो उसका ये कनेक्टर निकाला है मैंने, ये इसके अंदर लगा देंगे और ये बैटरी काम करने लगेगी। और ये देख लेना, इसके जो ये कनेक्टर पे जो पिन है ना, ये सेम होनी चाहिए और इसका साइज़ भी सेम होना चाहिए। तो इसे चेंज करने के लिए टाइम ना वेस्ट करते हुए पेस्ट ले लेंगे, ये पेस्ट लगाएंगे बैटरी कनेक्टर पे, पेस्ट लगा लेंगे। आयरन ले लेंगे, आयरन से आयरन तेज करेंगे और इस पर सोल्डर लगा लेंगे थोड़ा। आयरन हिल गया हमारा, इसका तार लगाया दोबारा से। इससे आप नई बैटरी डालने की जरूरत नहीं है, आपको इसको यही चेंज कर सकते हो आप, इसी कनेक्टर को। पेस्ट लगा के इसे आयरन के ऊपर ऐसे रखेंगे, इस तरीके से ये टूटा हुआ कनेक्टर आपके हाथ में आ जाएगा। ये देख रहे हो, इसकी जो पिन है ना, सेम पिन होनी चाहिए। अब ये हमारे पास ये कनेक्टर है, बैटरी ख़राब थी, हमने ये निकाल लिया और इस पर पेस्ट लगा देंगे, पेस्ट लगा दिए, पेस्ट। अब इस कनेक्टर को निकालेंगे, सेम कनेक्टर है ये वाला। इसके ऊपर रखेंगे, सेम रखेंगे इस तरीके से। अब ये इस तरीके से लग गया, तो ये ऐसे ही लगेगा। ऐसे आप कनेक्टर चेंज कर सकते हो बैटरी। वीडियो अच्छी लगे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करो, मैं ऐसे वीडियो डालता रहता हूँ।